ओडिशा वॉइस। अब मैं सबको अनुरोध करती हूँ कि वो अपने गावा महामान्य राज्यपाल Thank you.
सरकारी चाकर अव्याहत नहीं सबुक समय से शिशु मंदिर प्राय आवश्यक समय दिंती अभ्यास जहां पखापाखि 840 पिलांकर दायित्व 840 पिलांकर अभिभावक सहित संपर्क 45 जन आमर कौन गुरुजी तांकु अशेष अशेष धन्यवाद जनाउछि एवं तांकर सुदीर्घ राज्यपाल अनुरोध करी श्रीयुक्त सुशांत कुमार दास अनुरोध करी आमर सभ्या श्रीमती तनुजा बड़ा कानून गुरु से आमर शिक्षा विकास समिति संपादक श्रीयुक्त लक्ष्मीकांत महाराणा महोदय को संबर्धित करेंगे। ये मोर परिचय पर्व समाप्त करी शिक्षा विकास समिति ओडिशा के माननीय संपादक महोदय से अनुरोध करती हूँ कि तथा समाज पोषित राष्ट्रीय शिक्षा व्यवस्था परिवर्तित स्थिति को नहीं अमरत्व आम लक्ष्य आदर्श जीवन मूल्यबोध आम धारा ईश्वर विश्वास आम स्वप्न देशबोध ये जो योजना अच्छी ताको आमर गुरुजी गुरुआ माने सफल रूपायन नवापाई एक बालुकुदा सरस्वती शिशु मंदिर आज रौप्य जयंती समारोह आमर श्रीयुक्त गणेश लाल जी आमर प्रिय सांसद डॉक्टर कुलमणि सावती शिक्षा विकास समिति संपादक महोदय स्कूल संपादक महोदय एक उपस्थित समस्त मोर छात्र छात्री अभिभावक बंधु माने माँ भौनी माने एवं उपस्थित सज्जन मंडली मीडिया बंधुगण समस्त तरफ एवं मो निर्वाचन मंडली मो माटी मो ब्लॉक तरफ गणेश लाल जी महामहिम राज्यपाल को अशेष अशेष कृतज्ञता जनाऊे धन्यवाद जनाऊे आज ये परिवेश को आम पाखे कि समय दे आम समस्त को धन्य करौरवान्वित करी की बालिकुदा ये हूँ डॉक्टर प्राणकृष्ण परिजा बाटी डॉक्टर श्रीरामचंद्र दास बाटी डॉक्टर प्रतिभा राय बाटी एटी शिक्षा कहले सचेतनता कहले संस्कृति कहले सारा ओडिशा एक स्वतंत्र परिचय बहन करे बालिकुदा एवं से माटी पर छिड़ा ही एक शिक्षा अनुष्ठान रौप्य जयंती समारोह पालन करवा 25 वर्ष एक अनुष्ठान ये 25 वर्ष भितर केते ज्ञानी गुणी केते पिला को मनीष करी ये मनीष तैयारी कारखाना आम समस्त एक अमूल्य संपद राज्य परिणत होमूल्य अनुष्ठान परिणत हो धन्यवाद देवी।
ଏ ଅନୁଷ୍ଠାନକୁ ବିନା ପାରିଶ୍ରମିକରେ ବିନା ବେତନରେ ମଧ୍ୟ ଏଭଳି ଏକ ସୁନ୍ଦର ଅନୁଷ୍ଠାନକୁ ଆଜି 25 ବର୍ଷରେ ଛିଡ଼ା କରିବାର ସାହାଯ୍ୟ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି, ହାତ ଧରି ଚାଲି ଶିଖେଇଛନ୍ତି। ବନ୍ଧୁଗଣ, ଭଗବାନଙ୍କ ସୃଷ୍ଟିରେ ସବୁଠାରୁ ଅମୂଲ୍ୟ ସମ୍ପତ୍ତି, ଅମୂଲ୍ୟ ସୃଷ୍ଟି ହେଉଛି ମଣିଷ, ଏବଂ ସେହି ମଣିଷ ସମ୍ପତ୍ତି ଭିତରେ ଆଜିକା ସମାଜରେ ସବୁଠାରୁ ଅମୂଲ୍ୟ ସମ୍ପଦ ହେଉଛି ମଣିଷ ସମ୍ପଦ। ଯେଉଁ ମଣିଷ ସମ୍ପଦ ସବୁ ସମ୍ପଦ ଠାରୁ ସେ ଜଳ ସମ୍ପଦ, ବାୟୁ ସମ୍ପଦ, ଖଣି ସମ୍ପଦ, ଅନେକ ସମ୍ପଦ ଥାଇପାରେ। ଆମକୁ ଯାହାକୁ ନେଇ ପ୍ରତିଯୋଗିତା ଚାଲିଛି ସମାଜରେ, ଆ ଭିତରେ ଯଦି ଚିନ୍ତା କରିବା, ଏ ସବୁ ସମ୍ପଦକୁ ସମ୍ପଦରେ ପରିଣତ କରୁଥିବା ଯେଉଁ ଅବଲମ୍ବନଟି, ସିଏ ହେଉଛି ମଣିଷ ସମ୍ପଦ। ଯେଉଁ ମଣିଷ ସମ୍ପଦର ଆଜି ସବୁଠାରୁ ବେଶୀ ଆବଶ୍ୟକତା ଅଛି। ଆମେ ସମସ୍ତେ ମଣିଷ, ଆମେ ସମସ୍ତଙ୍କ ଭିତରେ କିନ୍ତୁ ମଣିଷ ମଣିଷତ୍ୱର ଅଭାବ ରହିଛି, ଯେଉଁଥିପାଇଁ ଏ ମଣିଷ ସମ୍ପଦର ବିକାଶ କରିବା ପାଇଁ ଏକ ଶିକ୍ଷାନୁଷ୍ଠାନ, ଇଏ ହେଉଛି ଏକ ପ୍ରକୃଷ୍ଟ କ୍ଷେତ୍ର। ବନ୍ଧୁଗଣ, ଅନେକ ଶିକ୍ଷାନୁଷ୍ଠାନ ଅଛି, ଅନେକ ସରକାରୀ ଶିକ୍ଷାନୁଷ୍ଠାନ ଅଛି, ଅନେକ ବେସରକାରୀ ଶିକ୍ଷାନୁଷ୍ଠାନ ଅଛି, କିନ୍ତୁ ଗୋଟିଏ କଥା, ସମସ୍ତଙ୍କର ଲକ୍ଷ୍ୟ ହେଉଛି ଭଲ ମଣିଷଟିଏ ତିଆରି କରିବା, ଭଲ ମଣିଷ ସମ୍ପଦଟିଏ ତିଆରି କରିବା। ଏହି ବ୍ୟବସ୍ଥା ଭିତରେ, ଏହି ପ୍ରତିଯୋଗିତା ଭିତରେ ଆମେ ବେଳେବେଳେ ଶିକ୍ଷାନୁଷ୍ଠାନରେ ରେଜଲ୍ଟ ଓରିଏଣ୍ଟେଡ୍ ହଉ, କେମିତି ଭଲ ରେଜଲ୍ଟ କରିବ, କେତେ ଫାସ୍ଫାସ୍ ପାଇବେ, କେତେ ଶତ ପ୍ରତିଶତ ରେଜଲ୍ଟ କରିବ, ଯେତେବେଳେ ରେଜଲ୍ଟ ବାହାରେ ସେ ହାଇସ୍କୁଲ ହଉ, ପ୍ଲସ୍ ଟୁ ହଉ, ପ୍ଲସ୍ ଥ୍ରୀ ହଉ, ସବୁବେଳେ ବଡ଼ ବଡ଼ ଅକ୍ଷର ପେପର ବାହାରେ ଯେ ମୋ ଅନୁଷ୍ଠାନରେ ଏତିକି ପିଲା ଫାର୍ଷ୍ଟ କ୍ଲାସ୍ ପାଇଛନ୍ତି, ଏତିକି ପିଲା ସେକେଣ୍ଡ କ୍ଲାସ୍ ପାଇଛନ୍ତି, ଶତ ପ୍ରତିଶତ ରେଜଲ୍ଟ କରିକି ଅନୁଷ୍ଠାନ ମାନେ ବାହାରା ନିଅନ୍ତି ଏବଂ ଗର୍ବରେ ଆତ୍ମହରାନ୍ତି। ଆଜି ଆବଶ୍ୟକତା ନାହିଁ ଇଏ ସମାଜର ଶତ ପ୍ରତିଶତ ରେଜଲ୍ଟର, ଆଜି ଆବଶ୍ୟକତା ନାହିଁ କେତେ ଫାର୍ଷ୍ଟ କ୍ଲାସ୍ ପାଇଲେ, କେତେ ଟେନ୍ ବେଷ୍ଟ ପାଇଲେ। ଆଜି ଆବଶ୍ୟକତା ଅଛି ବାଲିକୁଦା ମାଟିରେ କେତେ ଭଲ ମଣିଷ ସୃଷ୍ଟି ହେଇଛନ୍ତି, ବାଲିକୁଦା ମାଟିକି ଭଲ ପାଇଛନ୍ତି, ବାଲିକୁଦା ଅଞ୍ଚଳକୁ ଭଲ ପାଇଛନ୍ତି, ଏବଂ ଚରମ ସଫାଲରେ ପହଞ୍ଚିଲା ପରେ ବାଲିକୁଦା ଅଞ୍ଚଳକୁ ବୁଲି ଆସିଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ବାପା ମାଆକୁ ଦେଖିଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ସାହି ପଡ଼ିଶାକୁ ଦେଖିଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ପରିବାରଙ୍କ ବର୍ଗ ସହିତ ନିଜ ଗାଁ, ନିଜ ଅଞ୍ଚଳ, ଏ ମାଟିକି କେତେ ଭଲ ପାଇଛନ୍ତି, ଇଏ ହେଉଛି ଆଜିର ଆବଶ୍ୟକତା। ଏ ଆବଶ୍ୟକତା ଖୋଜିଲା ବେଳେ ଭଲ ମଣିଷ ସୃଷ୍ଟି କରିବା ପାଇଁ ଆଜି କମ୍ପିଟିସନ ଅନୁଷ୍ଠାନ ଅନୁଷ୍ଠାନ ଭିତରେ ନାହିଁ, ଆଜି ସମସ୍ତେ କେବଳ କେତେ ଭଲ ରେଜଲ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ କମ୍ପିଟିସନ ଭିତରେ ଅଛି। ମୁଁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବି ବାଲିକୁଦା ସରସ୍ୱତୀ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିର, ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଗୋଟା ଅଗ୍ରଣୀ ଶିକ୍ଷାନୁଷ୍ଠାନ ଭଲ ମଣିଷ ତିଆରି କରିବାରେ ବାଲିକୁଦା ମାଟି ପାଇଁ। ସେ ଅନୁଷ୍ଠାନ ଯାହାର ହଉ ତାହା ନା କାହିଁକି, ସରକାରୀ ହଉ କି ବେସରକାରୀ ହଉ, ଆମର ଗୋଟିଏ ଲକ୍ଷ୍ୟ, ଗୋଟିଏ ସିଦ୍ଧାନ୍ତ, ଇଏ ମୋ ଅଞ୍ଚଳର ପିଲାମାନଙ୍କର ଶିକ୍ଷାର ଦାୟିତ୍ୱ ନେଇଛି, ଏବଂ ଏ ଅଞ୍ଚଳର ମୋ ମାଟିର ପିଲାଙ୍କୁ ଭଲ ମଣିଷ ତିଆରି କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଯତ୍ନ ଅଛି, ଚେଷ୍ଟିତ ଅଛି। ବନ୍ଧୁଗଣ, ଆଜି ଆମର ଇଏ ମାଟି ବାଲିକୁଦା ଓଡ଼ିଶାରେ ଏକ ନମ୍ବର, ଜଗତସିଂହପୁର ଜିଲ୍ଲା ଏକ ନମ୍ବର ଜିଲ୍ଲା ଶିକ୍ଷା ସଚେତନତା ଭିତରେ। ଆମେ କେତେ ଭଲ ପାଠ ପଢ଼ଉଛେ, ବଡ଼ ମଣିଷ କରିଛେ, ଯୋଉଟାକ ସମାଜର ସବୁଠାରୁ ବେଶୀ ଆବଶ୍ୟକତା ଅଛି। ଯିଏ ଯେତେ ଅଧିକା ପାଠ ପଢୁଛି ଆଜିକା ସମାଜରେ ପିଲାଟିଏ, ସେ ସେତେ ବଡ଼ ପୋଷ୍ଟ ପାଉଛି, ଏବଂ ସେ ସେତେ ଦୂରେଇ ଯାଉଛି ଆଜି ପରିବାର ଠାରୁ, ଗାଁ ଠାରୁ, ତା ଅଞ୍ଚଳ ଠାରୁ। ସେ ରହିବ ଆମେରିକାରେ, ସେ ରହିବ ଇଂଲଣ୍ଡରେ, ରହିବ ବମ୍ବେରେ, ନହେଲେ ବାଙ୍ଗାଲୋରରେ, ବର୍ଷକେ ଥରେ ଆସି ତା ବାପା ମାଆକୁ ଭେଟିବାର ସମୟ ତା ପାଖରେ ନାହିଁ। ତେଣୁ ଯିଏ ଯେତେ ଅଧିକା ପାଠ ପଢୁଛି, ସେ ସେତେ ଦୂରେଇ ଯାଉଛି ଅଞ୍ଚଳ ଠାରୁ, ତା ବାପା ମାଆଙ୍କ ଠାରୁ। ଇଏ ହେଉଛି ଏକ ବିଡମ୍ବନା। ଏ ଶିକ୍ଷା ବ୍ୟବସ୍ଥା ଭିତରେ ଆଜିର ଆବଶ୍ୟକତା ହେଉଛି, ସେ ଯୋଉଠି ଥାଉ ନା କାହିଁ, ତା ପାଇଁ ସବୁଠାରୁ ବଡ ତା ବାପା ମା, ସବୁଠାରୁ ବଡ ହେଉଛି ତା ଅଞ୍ଚଳ, ତା ଗାଁ, ତା ମାଟି, ଏବଂ ଭଲ ମଣିଷଟିଏ ଖୋଜା ଚାଲିଛି। ଯୋଉ ଶବ୍ଦ ଅଛି, ସେ ଭଲ ମଣିଷ ଖୋଜିଲା ବେଳେ ଆମେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଆଶା କରିବୁ ମୋ ଅଞ୍ଚଳ, ମୋ ଇଏ ଅନୁଷ୍ଠାନର ଶତ ପ୍ରତିଶତ ପିଲା, ସେ ରେଜଲ୍ଟ କଣ କରିବେ ସେ ଅଲଗା କଥା, ସେ ଭଲ ମଣିଷ ହେଇ ବାହାରନ୍ତୁ, ତା ବାପା ମାଆକୁ ପୂଜା କରନ୍ତୁ, ଭାଇ ବନ୍ଧୁ କୁଟୁମ୍ବକୁ ପଚାରନ୍ତୁ, ତା ଗାଁକୁ ଭଲ ପାଆନ୍ତୁ, ତା ମାଟିକି ଭଲ ପାଆନ୍ତୁ, ଏବଂ ସରସ୍ୱତୀ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିରକୁ ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ତା ଗୁରୁଜୀ ଗୁରୁମା, ଯେଉଁମାନେ ଜୀବନର ସମସ୍ତ ମୂଲ୍ୟ ଦେଇ ସେ ପିଲାମାନଙ୍କୁ ମଣିଷ କରିଛନ୍ତି, ନିଜ ଭବିଷ୍ୟତକୁ ବଳି ପକେଇଛନ୍ତି, ନିଜର ନିଜର ଜୀବନକୁ ବାଜି ଲଗେଇଛନ୍ତି, ଏବଂ ତାଙ୍କ ପାଇଁ ଜୀବନରେ ଯାହା ଦେଲେ ମଧ୍ୟ
ସେ ଗୁରୁମାନଙ୍କ ପାଇଁ ସେ ଗୁରୁମା ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଆମେ ଋଣ ସୁଝି ପାରିବା ନାହିଁ। ତେଣୁ ମୋ ଏ ଅନୁଷ୍ଠାନର ପିଲାମାନେ ଆଗାମୀ ଦିନରେ କିଛି ନହେଲେ ବି ଭଲ ମଣିଷଟେ ହିଁ ବାହାରନ୍ତୁ। ତାଙ୍କର ବାପ ମା ତାଙ୍କ ପାଇଁ ଦେବତା, ତାଙ୍କ ଗୁରୁଜୀ ଗୁରୁମା ତାଙ୍କ ପାଇଁ ଦେବତା, ଏ ଶିକ୍ଷାନୁଷ୍ଠାନ ତାଙ୍କ ପାଇଁ ସବୁଠାରୁ ବଡ ମନ୍ଦିର। ଏ ଭାବନା ନେଇକି ଯାଆନ୍ତୁ। ବେଶୀ ସମୟରେ ବି ନାହିଁ, ମହାମହିମ ରାଜ୍ୟପାଳ ଅଛନ୍ତି, ସମସ୍ତଙ୍କର ଉଦ୍ବେଗ ଅଛି ମହାମହିମଙ୍କ ପାଖରୁ ବିପଦ ଶୁଣିବା ପାଇଁ। ଏବଂ ମୁଁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବି ଏକ ଜ୍ଞାନୀ ଗୁଣୀ ଏଭଳି ଜଣେ ମଣିଷ, ସେ ଆମର ରାଜ୍ୟପାଳ ହେବାର ଆମେ ସୌଭାଗ୍ୟ ପାଇଛେ। ଏଇଠି ପଢ଼ିଲା ବେଳେ ସେ ଲିଫଲେଟରେ ଓଡ଼ିଆରେ ମୋ ନାଁ ପଢ଼ିକିରି କହୁଥିଲେ, ଏ ମୁଗଲ ସାର୍ କଣ ଓଡ଼ିଆ ଜାଣିଛନ୍ତି ନା? ହଁ, ମୁଁ ଓଡ଼ିଆ ବି ଜାଣିଛି କିଛି କିଛି। ମୁଁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବି। ଏବଂ ଆମେ ଜାଣିଛେ ଜଣେ ପ୍ରଜ୍ଞା ପୁରୁଷ, ସିଏ ପୁଣି ଥରେ ମୋ ଅଞ୍ଚଳ ତରଫରୁ ବା ଘାଟି ତରଫରୁ ପୁଣି ଥରେ ତାଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବି, କୃତଜ୍ଞତା ଜଣାଇବି। କିଛି ସମୟ ଦେଇଛନ୍ତି, ଆମକୁ ଧନ୍ୟ କରିଛନ୍ତି, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ। ବନ୍ଦେ ଉତ୍କଳ ଜନନୀ। अब मैं माननीय स्थल हम सबको दे। उद्घाटक आम संगे अच्छा आमर प्रिय विधायक बालिकुदायर समा योजना बड़ अध्यक्ष जड़े युव विधायक प्रतिभा संपन्न श्रीजुक्त प्रशांत कुमार मुदुली महोदय मंच उपर उपविष्ट सरस्वती विद्या मंदिर प्रधानाचार्य ମଞ୍ଚରେ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ସମସ୍ତ ବରେଣ୍ୟ ଅତିଥିବୃନ୍ଦ, ଡକ୍ଟର ମହାରଣା, ମୋ ସମ୍ମୁଖରେ ଉପସ୍ଥିତ ଥିବା ଏହି ଅଞ୍ଚଳର ବରିଷ୍ଠ ବୁଦ୍ଧିଜୀବୀଗଣ, ଏହି ସ୍କୁଲର ଶିକ୍ଷକ ଶିକ୍ଷୟତ୍ରୀ, ଅଭିଭାବକ ମଣ୍ଡଳୀ, ବରିଷ୍ଠ ସାମ୍ବାଦିକ ବନ୍ଧୁଗଣ, ଏବଂ ଯେଉଁମାନେ ଆଜି ଖୁସି କରିବା ପାଇଁ 25 ବର୍ଷ ଧରି ଅବିରତ ସଂଗ୍ରାମ ଜାରି ରଖିଛନ୍ତି, ଯେଉଁ ଯେଉଁ କୁନି ପିଲାମାନଙ୍କର ଭବିଷ୍ୟତ ଗଢ଼ିବା ପାଇଁ ମୋର ପୁଅ ଝିଅ ବା ନାତୁ ନାତୁଣୀଙ୍କ ଭଳି, ଏବଂ ବରିଷ୍ଠ ସରକାରୀ କର୍ମଚାରୀ ବୃନ୍ଦ, ସନ୍ଧ୍ୟା ସମୟ, ଶାନ୍ତ ପରିବେଶ, ଥଣ୍ଡା ପଡ଼ିଆ ଶୁଅଛି, ଏହି ପରିବେଶରେ ଆମେ ସମସ୍ତେ ଏକାଠି ହେଇଛେ ରଜତ ଜୟନ୍ତୀ ସମାରୋହକୁ ଉପଭୋଗ କରିବା ପାଇଁ। ୟାପରେ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଂସ୍କୃତିକ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଆରମ୍ଭ ହେବ। ତା ପୂର୍ବରୁ ମୁଁ ଦୁଇ ପଦ ମହାମାନ୍ୟ ରାଜ୍ୟପାଳଙ୍କ ସମ୍ପର୍କରେ କହିବେ। ସାର୍, ୱି ଆର୍ ଏକ୍ସଟ୍ରିମଲି ଗ୍ଲାଡ୍ ଟୁ ବି ହିୟର୍ ୱିଥ୍ ୟୁ ଫର୍ ଫ୍ୟୁ ମୋମେଣ୍ଟସ୍। ୱି ନୋ ରିଗାର୍ଡିଂ ୟୁ, ୟୋର୍ ଟ୍ୟାଲେଣ୍ଟସ୍, ୟୋର୍ ଏକାଡେମିକ୍ କ୍ୱାଲିଫିକେସନ୍ସ। ଆଜ୍ ଏ ମ୍ୟାନ୍ ଫ୍ରମ୍ ହରିୟାନା ଆଣ୍ଡ ହି ହେଡ୍ ବିନ୍ ମେନି ଟାଇମ୍ସ ଟୁ ଆବ୍ରଡ୍ ଆଣ୍ଡ ଇନ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଅଲ୍ସୋ ଇନ୍ ମେନି ପୋଷ୍ଟ, ସୋ ଲଡ଼େଡ୍, ସୋ ୱିସ୍ଡମ୍, ସୋ ଲାଇକିଂ ପର୍ସନାଲିଟି। On behalf of my parliamentary constituency and on behalf of Balikuda Erasoma Assembly constituency, I am extremely happy and glad and convey my all respect towards you, sir, this evening. Thank you, sir. Vidya Mandira, jeuthi choto choto pilamanankara jibanaku ame bhavishyata nei swapna deku, ebang jeu ମୂର୍ତ୍ତି ତିଆରି କଲା ଭଳି କାରିଗରମାନେ ଏଠି ଅଛନ୍ତି, ଯେଉଁମାନଙ୍କ ପ୍ରଚେଷ୍ଟାରେ ଦୀର୍ଘ 25 ବର୍ଷ ଧରି ଅବିରତ ସଂଗ୍ରାମ କରି ସେମାନେ ଏ ଛୋଟ ପିଲାମାନଙ୍କୁ ଭବିଷ୍ୟତରେ ସେମାନଙ୍କର ଦିଗକୁ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରିବା ପାଇଁ ତ୍ୟାଗଭୂତ ଭାବରେ ପରିଶ୍ରମ କରି ଏଠାରେ ପଡ଼ି ରହି ଏ ସୁନ୍ଦର ପରିବେଶକୁ ଆଜି ଯେଉଁ ଜାକଜମକରେ ପରିଣତ କରିଛନ୍ତି, ଆମେ ସମସ୍ତେ ଅତ୍ୟନ୍ତ ଆନନ୍ଦିତ। ବିଦ୍ୟାଳୟ ଜ୍ଞାନର ଗନ୍ତାଘର, ଏବଂ ସେହି ଜ୍ଞାନକୁ ଅନ୍ୟମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ବିତରଣ କରି ସେମାନଙ୍କର ଭବିଷ୍ୟତକୁ ସୁନ୍ଦର ସରସ କରିବା ପାଇଁ, ସେମାନଙ୍କୁ ଭବିଷ୍ୟତରେ ଜଣେ ସୁନାଗରିକ କରିବା ପାଇଁ, ଦେଶଭକ୍ତ କରିବା ପାଇଁ, ଚରିତ୍ରବତ୍ତା କରିବା ପାଇଁ, ଜ୍ଞାନୀ ଗୁଣୀ ପଣ୍ଡିତରେ ପରିଣତ କରିବା ପାଇଁ ସେମାନଙ୍କର ଯେଉଁ ଅକ୍ଲାନ୍ତ ପରିଶ୍ରମ, ସେହିମାନଙ୍କୁ ମୁଁ ନମସ୍କାର କରୁଛି। ଏବଂ ଆଜିର ଏ ପରିବେଶ ଦେଖି ଦେଇଅଛି ଅନ୍ତତଃ ପକ୍ଷେ ବାଲିକୁଦା ଏରସମା ନିର୍ବାଚନ ମଣ୍ଡଳୀରେ ଅବସ୍ଥାପିତ ସମସ୍ତ ବ୍ୟକ୍ତିବିଶେଷ ଯେଉଁମାନେ ବିଭିନ୍ନ ପଦପଦବୀରେ ଅଛନ୍ତି, ସେମାନଙ୍କର ଆଗମନ ଯିଏ ଯେଉଁଠୁ ଥାନ୍ତୁ ନା କାହିଁକି, ଆଜି ଏହି ସମାବେଶରେ ଏକତ୍ରିତ ହୋଇ ମହାମହିମ ରାଜ୍ୟପାଳ ଏବଂ ଆମ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଏକାଠି କରି
ଏହି ସ୍କୁଲର ଉତ୍ସବକୁ ପାଳନ କରୁଅଛନ୍ତି। ଛୋଟ ପିଲା ଭବିଷ୍ୟତ ସମ୍ପର୍କରେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଅଭିଜ୍ଞ, ମାଟି କଣ୍ଡେଇ ଭଳି ତିଆରି କଲା ଭଳି ସେମାନଙ୍କୁ ମସ୍ତିଷ୍କରେ ଜ୍ଞାନର ଗାରିମାକୁ ପୁରେଇବା ପାଇଁ, ରଖିବା ପାଇଁ, ଭର୍ତ୍ତି କରିବା ପାଇଁ ଏଇ ଯେଉଁ କାରିଗରମାନେ ଏକାଠି ଅଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କୁ ମୋର ବିନମ୍ର ନିବେଦନ। ଆପଣମାନେ ସ୍କୁଲରେ ପାଠ ପଢ଼ୁଛନ୍ତି, ଆପଣମାନଙ୍କର ଛୋଟ ଛୋଟ ପିଲା ନିୟୋଜନ ଅଛନ୍ତି, ସେମାନଙ୍କୁ ଯେପରି ଭାବରେ ନିଜ ଘରେ ତିଆରି କରୁଛନ୍ତି, ଭବିଷ୍ୟତରେ କିଏ ଡାକ୍ତର ହେବ, କିଏ ଇଞ୍ଜିନିୟର ହେବ, କିଏ ଆଇଏଏସ୍, କିଏ ଓଏଏସ୍, ଯିଏ ଯାହା ହେଉ ନା କାହିଁକି ତାଙ୍କର ତାଙ୍କର ମୁଣ୍ଡରେ ଥିବା ମସ୍ତିଷ୍କରେ ଥିବା ଜ୍ଞାନକୁ ସେହି ବାଟରେ ହିଁ ନିଅନ୍ତୁ। ମୁଁ ଜଣେ ଡାକ୍ତର ବୃତ୍ତିରେ, ମୁଁ କେବେ ଚେଷ୍ଟା କରିପାରିବାନି ଗୋଟେ ଭଲ ଖେଳାଳି ହେବାକୁ, ମୁଁ କେବେ ଚେଷ୍ଟା କରିନି କେବେ ଗୋଟେ ଆଇଏଏସ୍ ଅଫିସର ହେବାକୁ, ମୁଁ କେବେ ଚେଷ୍ଟା କରିନି ଜଣେ ପୋଲିସ ଅଫିସର ହେବାକୁ, କାରଣ ମୋର ଜ୍ଞାନର ପରିସୀମା ଯାହା ଥିଲା ମୁଁ ତାରି ଭିତରେ ଦେଖାଯାଏ। ଅଧିକାଂଶ ଗୁରୁଜୀ, ଗୁରୁମା ଏବଂ ବା ବାପା ସମସ୍ତେ ଚାହାନ୍ତି ମୋ ପୁଅ ଡାକ୍ତର ହଉ, ଇଞ୍ଜିନିୟର ହଉ, ଆଇଏଏସ୍ ହଉ, ଓଏଏସ୍ ହଉ, ଯାହା ହଉ ନା କାହିଁକି, କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କଠାରେ ଥିବା ଲକ୍ଷଣ, ତାଙ୍କଠାରେ ଥିବା ଜ୍ଞାନ ଗାରିମାଙ୍କ ଜଗନ୍ନାଥ ଆପଣଙ୍କର ମଙ୍ଗଳ କରନ୍ତୁ ଏବଂ ଆପଣମାନେ ଆହୁରି ଉତ୍ତରୋତ୍ତର କରନ୍ତୁ। ଏବଂ ଗୋଟିଏ କଥା ଅନୁରୋଧ କରିବି, ଆପଣମାନଙ୍କର ଏ ସ୍କୁଲ ସରକାରୀ ହଉ, ବେସରକାରୀ ହଉ, ଯାହା ହଉ ନା କାହିଁକି, ପ୍ରଶାନ୍ତ ବାବୁ ତ କହୁଥିଲେ କିଛି ସମୟ ଆଗରୁ ତାଙ୍କର ସାହାଯ୍ୟ ସହଯୋଗ ଆପଣଙ୍କ ପ୍ରତି ଅଛି, ଏବଂ ମୁଁ କ'ଣ କରିଛି ନ କରିଛି ମୁଁ କହିପାରିବିନି, ମୋର ଅନୁଦାନ ମୁଁ କ'ଣ ଦେଇଛି ନ ଦେଇଛି ମୁଁ କହିପାରିବିନି। ମୁଁ ମଧ୍ୟ ପ୍ରଶାନ୍ତଙ୍କ ସହିତ ଏକଜୁଟ ହେଇ ଆପଣମାନଙ୍କର ସ୍କୁଲର ଭବିଷ୍ୟତରେ ଯଦି ଆଉ କିଛି କ'ଣ ଦରକାର ପଡ଼େ ମୁଁ ମୋର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ କରିବି। ଶେଷରେ ଆଇ ୱିଲ୍ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟିଂ ହିଜ୍ ଏକ୍ସେଲେନ୍ସି ଅନରେବଲ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣର ଅଫ୍ ଓଡ଼ିଶା, ସାର୍, ଦିସ୍ ସ୍କୁଲ ଅଲରେଡି 25 ଇୟର୍ସ ହାଜ୍ ପାସ୍ଡ, ଆଇ ଡୋ ନଟ୍ ନୋ ହ୍ୱାଟ୍ ହାଜ୍ ଏକ୍ଜାକ୍ଟଲି ହାଜ୍ ହାପେନ୍ ରିଗାର୍ଡିଂ ଦ ସିଚୁଏସନ୍ ଫାଇନାନ୍ସିଆଲ ସେ ଟୁ ସେ ଅର୍ ରିଗାର୍ଡିଂ ଦ ବିଲ୍ଡିଂସ ଦେ ହାଭ୍ କନ୍ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଟେଡ୍, ଟିଚର୍ସ ପେମେଣ୍ଟ ଆଣ୍ଡ ହ୍ୱାଟ୍ ଅଦର ଥିଙ୍ଗ୍ସ ଆଇ ଡୋଣ୍ଟ ନୋ ଏକ୍ଜାକ୍ଟଲି, ବଟ୍ ଆଇ ୱିଲ୍ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟିଂ ୟୁ ସାର୍, ଇଫ୍ ଆଟ୍ ଅଲ୍ ଏନିଥିଙ୍ଗ୍ ଇଜ୍ ଇନ୍ ଡେଫିସିଏଣ୍ଟ, ୟୋର୍ କାଇଣ୍ଡ ନଲେଜ୍, ୟୋର୍ କାଇଣ୍ଡ ପରମିସନ୍, ୟୋର୍ କାଇଣ୍ଡ ହେଲ୍ପ ୱିଲ୍ ବି ଲଟ୍ ଅଫ୍ ହେଲ୍ପ ଟୁ ଅଲ୍ ଦିସ୍ ପିପୁଲ୍ ଅଫ୍ ଦିସ୍ ଏରିଆ ଆଜ୍ ୱେଲ୍ ଆଜ୍ ଟୁ ଦ ଲୋକାଲିଟି ଆଣ୍ଡ ଅଲ୍ସୋ ଦ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟସ୍ ଆଣ୍ଡ ଦ ଷ୍ଟାଫ୍ସ ଅଫ୍ ଦି ସ୍କୁଲ୍। ଆଇ ୱିଲ୍ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ ୟୁ ପ୍ଲିଜ୍ କେ ଟେକ୍ କେୟାର ଅଫ୍ ଦିସ୍। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ଭେରି ମଚ୍। ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ଆମ ଅନୁଷ୍ଠାନର ପ୍ରଧାନ ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ମହୋଦୟଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରୁଛି ଯେ ମହାମାନ୍ୟ ରାଜ୍ୟପାଳଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ପୁରସ୍କାର ଓ ସମ୍ବର୍ଦ୍ଧନା ଜ୍ଞାପନ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ଆଗକୁ ବଢ଼ାଇ ନିଅନ୍ତୁ। ସୃଷ୍ଟିର ଆଦ୍ୟଧ୍ୱନି ଏବଂ ସୁଜଳା ସୁପଳା ଯେଉଁମାନଙ୍କ ଅକ୍ଳାନ୍ତ ପରିଶ୍ରମ, କଠୋର ନିଷ୍ଠା, ନିରନ୍ତର ସାଧନା ପାଇଁ ବିଦ୍ୟାଳୟ ଆଜି 25 ବର୍ଷରେ ପଦାର୍ପଣ କରି ଏଭଳି ଏକ ଭବ୍ୟ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମର ବ୍ୟବସ୍ଥା କରିପାରିଛି, ସେହିମାନଙ୍କ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟରେ କିଛି ସମ୍ବର୍ଦ୍ଧିତ କରିବା ପାଇଁ ମୁଁ ମହାମହିମ ରାଜ୍ୟପାଳ ମହୋଦୟଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ ରଖୁଛି। ସର୍ବପ୍ରଥମେ ବିଦ୍ୟାଳୟ 10ମ ଶ୍ରେଣୀ ପରୀକ୍ଷା ଦେବା ପାଇଁ 5 ବର୍ଷ ପରିଶ୍ରମ କଲା ପରେ ସର୍ବୋଚ୍ଚ ନମ୍ବର ରଖି ଆମ ପାଇଁ ଏକ ଗୌରବ ସାଜିଛନ୍ତି, ଆମ ଏ ଅନୁଷ୍ଠାନ ତଥା ଏ ଅଞ୍ଚଳ ପାଇଁ ଗୌରବ ସାଜିଛନ୍ତି, ସେ ହେଉଛନ୍ତି ଆମ କୁନି ଭଉଣୀ ସୁଶ୍ରୀ ପ୍ରୀତି ପୁଷ୍ପା ଶତପଥୀ ଭଉଣୀକୁ ମୁଁ ଅନୁରୋଧ ରଖୁଛି ଷ୍ଟେଜ୍ ଉପରକୁ ଆସି ମହାମହିମ ରାଜ୍ୟପାଳଙ୍କ ପାଖରୁ ପୁରସ୍କାର ଗ୍ରହଣ କରନ୍ତୁ। ସବୁଠୁ ବଡ ଖୁସିର କଥା, ଏ ଅଞ୍ଚଳ ପାଇଁ, ବାଲୁକୁଦା ଅଞ୍ଚଳ ତଥା ଆମ ଏ ବିଦ୍ୟାଳୟ ପାଇଁ ଗୌରବ ସାଜିଥିବା ପ୍ରତିଭା ହେଉଛନ୍ତି ଜାତୀୟ ସ୍ତର ପାଇଁ ବିଜ୍ଞାନ ମେଳାରେ ବା ବିଜ୍ଞାନ ପ୍ରଦର୍ଶନରେ ଜାତୀୟ ସ୍ତର ପାଇଁ ଯୋଗ୍ୟ ବିବେଚିତ ହୋଇଥିବା ପ୍ରତିଭା ହେଉଛନ୍ତି ଶ୍ରୀମାନ ଚନ୍ଦନ କୁମାର ଦାସ ଚନ୍ଦନ ଭାଇ, ସେ ମଧ୍ୟ ଆସି ମହାମହିମ ରାଜ୍ୟପାଳଙ୍କ ପାଖରୁ ନିଜର ପୁରସ୍କାର ଗ୍ରହଣ କରନ୍ତୁ। ଏବେ ମୁଁ ଅନୁରୋଧ ରଖୁଛି ଏ ଅନୁଷ୍ଠାନର ପ୍ରଥମ ପ୍ରଧାନାଚାର୍ଯ୍ୟ ମାନନୀୟ ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ରଞ୍ଜିତ ଦାସ ମହୋଦୟଙ୍କୁ
आगे आसी आमर राज्यपाल महोदय पाखु पुरस्कार ग्रहण करतु। अनुष्ठान द्वितीय प्रधान आचार्य श्रीमती राजलक्ष्मी साहू को अनुरोध रखुचे महामहिम राज्यपाल पाखर पुरस्कार ग्रहण करने मनोज कुमार दास माननीय प्रधान आचार्य महोदय मध्य अनुरोध रखुचे आज्ञा ठारु पुरस्कार ग्रहण करने माननीय युक्त प्रकाश चंद्र त्रिपाठी प्रकाश चंद्र त्रिपाठी मान युक्त प्रहलाद दास श्रीयुक्त वैष्णव चरण साहू आज्ञा मान आम महामहिम राज्यपाल पाखर निजर पुरस्कार ग्रहण करतु। राजलक्ष्मी साहू श्रीमती राजलक्ष्मी साहू श्रीयुक्त मनोज कुमार दास श्रीयुक्त मनोज कुमार दास श्रीयुक्त प्रकाश चंद्र त्रिपाठी श्रीयुक्त प्रहलाद दास प्रहलाद दास स्थित वैष्णव चरण साहू सम्मान प्रधानाचार्य मानक परे परे जो मानक आम संबर्धित करने जाऊ आज्ञा दुई जन हो अनुष्ठान बिन्धानी जहाँ मानस पटर चिंतित भावना नहीं विद्यालय गढ़ी उठाला विद्यालय प्रथम सभापति माननीय शिशिर कुमार कानून महोदय को अनुरोध रखुचे महामहिम राज्यपाल पाखर निजर पुरस्कार ग्रहण करने माननीय शिशिर कुमार कानून को विद्यालय प्रथम संपादक मान श्रीयुक्त विनोद बेहर दास जैकि असुस्थता कारण आम पाखे उपस्थित हो पारिना एवं आम पाखे यही मंच सम्मुख भाग जन विधानी बालुका कलाकार्य प्रदर्शन करम समस्त धन्य कर श्रीमान पार्थ सारथी जेना जैकि राष्ट्रपति पुरस्कार प्राप्त एवं महामहिम राज्यपाल महोदय को अनुरोध रखुची आज्ञा पार्थ सारथी जेना पार्थ सारथी जेना एवं समस्त को मुझे प्रणाम जन मोर यह संबर्धित कार्यक्रम को ये विराम दे
अनुरोध करती हूँ कि वो अपने आसन ग्रहण करें। Now I request to the honorable सरस्वती शिशु मंदिर बालीकुदा रजत जयंती महोत्सव को सुशोभित कर रहे हमारे सम्माननीय सांसद मान्यवर कुलमणि जी, हमारे यहाँ के सम्माननीय विधायक प्रशांत कुमार जी, इस विद्यालय के प्राचार्य महोदय लक्ष्मीकांत जी, आमंत्रित सभी सुधी वृंद, मेरे सामने उपस्थित चलते फिरता भारत, आप सबको इस महोत्सव के लिए कोटि कोटि अभिनंदन, कोटि कोटि बधाई। किसी भी राष्ट्र के चार कंपोनेंट्स होते हैं। उसका पहला कंपोनेंट है, तत्व है, एक भूमि का टुकड़ा और उस पर रहने वाले लोग। उसका दूसरा कंपोनेंट तत्व है कॉर्पोरेट विल, सबकी एक सामूहिक भावना रहती है, सबकी समान इच्छा रहती है। जैसे उड़ीसा में रहने वालों की सबकी इच्छा होती होगी कि कोई भी बाहर से आए तो प्रभु जगन्नाथ के चरणों में प्रणाम उसको करना चाहिए, ना करे उसकी इच्छा, लेकिन उसका अपमान करना बर्दाश्त नहीं हो सकता। कॉर्पोरेट विल चाहिए। मैं जीसस में भगवान राम देखता हूं, लेकिन जीसस वाले राम में भगवान देखे ना देखे वो अलग बात है, लेकिन उनका अपमान करने का इजाजत नहीं हो सकता। कॉर्पोरेट विल का मतलब है हम रोज एक प्रार्थना करते हैं कि अजय्यां च विश्वस्य देही से शक्तिम सुशीलम जगत येन विमरम भवे। हम किसी पर राज नहीं करना चाहते, लेकिन भगवान हमको इतनी शक्ति दे कि हम पर भी कोई राज ना कर सके, हमको कोई धमका ना सके। ये कॉर्पोरेट विल है। हम ना शासन करना चाहते, ना शासित होना चाहते। हम चाहते हैं कि विश्व विनम्रता सीखे। आज अगर दुनिया का सबसे अमीर देश अपने आप को अमेरिका कहता है, तो सबसे गरीब देश के चरणों में प्रणाम करकर उसका उत्थान करना चाहिए, सबका भला करने की बात होना चाहिए। संपन्नता विपन्नता के चरण छुए। गली की बेटी, मेरे पड़ोस में रहने वाली दुर्गा और मां भगवती एक नजर आनी चाहिए। यह कॉर्पोरेट विल का तकाजा है। कॉर्पोरेट विल चाहता है स्वस्थ भारत बने, स्वच्छ भारत बने, सशक्त भारत बने, संपन्न भारत बने, शिक्षित भारत बने, सुरक्षित भारत बने, गरीबी मुक्त भारत बने, गंदगी मुक्त भारत बने, आतंकवाद मुक्त भारत बने, भ्रष्टाचार मुक्त भारत बने, संप्रदायवाद मुक्त भारत बने, जातिवाद मुक्त भारत बने। यह हमारा कॉर्पोरेट विल है। ये हम सबकी समान इच्छा है। शत्रु मित्र भाव एक जैसा हो। हम सबकी इच्छा है कि भारत माता की जय जय का पूरा विश्व बोले। अगर मेरे देश का योग सबको अच्छा लगता है तो यूएनओ को पास करने में दिक्कत क्या है? वर्ल्ड का हर आदमी योग करे। योग का सीधा सीधा मतलब है लिंकिंग ऑफ द सोल विद द सुप्रीम सोल, रियलाइजेशन ऑफ द आइडेंटिटी इन सेल्फ विद द सुप्रीम सेल्फ। मेरा जो आत्म तत्व है उसको परमात्म तत्व के साथ मोहब्बत हो, इश्क हो, प्रेम हो, स्नेह हो। ये हमारा कॉर्पोरेट विल है। हमने तीसरा किसी भी राष्ट्र का तत्व होता है, जैसे बच्चे पढ़ते होंगे एटम में, बैक्टीरिया में, कोलोन में,
आत्मा रहती है, कॉन्शियसनेस रहती है, चेतना रहती है। ऐसे राष्ट्र की भी एक चेतना होती है। मेरे राष्ट्र की चेतना का नाम है सत्यम शिवम सुंदरम, उसी को हम धर्म कहते हैं। लोगों ने इसकी व्याख्या कर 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 इसका धज्जियां उड़ा दी। मैं अंग्रेजी में अगर बोलूं धर्म को तो ऐसा है कि ऑल दी डॉक्ट्राइन्स व्हिच हैव बीन एनश्राइंड इन द स्क्रिप्चर्स बाय द सेजेस द सीयर्स एंड द सेंट्स ऑफ द वर्ल्ड, ऑल द रूल्स एंड द प्रिंसिपल व्हिच हैव बीन सो कॉन्स्टिट्यूटेड, ऑल द अरेंजमेंट्स व्हिच हैव बीन सो फॉर्मुलेटेड फॉर ए स्मूथ इंटरेक्शन बिटवीन द मैन एंड द सोसाइटी एंड द नेचर एंड द नेचर एंड द मैन, ऑफ कोर्स सस्टेनिंग द एथिकल इकोनॉमिकल एंड इकोलॉजिकल बैलेंसेस फॉल अंडर द एम्बिट ऑफ धर्म। मनुष्य में, समाज में, प्रकृति में, आपस में संबंध होना चाहिए, एक दूसरे का शोषण नहीं होना चाहिए। धर्म इसकी इजाजत नहीं देता है कि आप शोषण करें किसी का, आर्थिक, पर्यावरणिक, इकोलॉजिकल, इकोनॉमिकल, आर्थिक, ये सब बैलेंसेस रहने चाहिए। अगर इसको हिंदी में बोलें तो एक गाना था, अपने लिए जिए तो क्या जिए, तू जिए दिल जमाने के लिए। एक और गाना भी इसी प्रकार से बनाया लोगों ने धर्म के ऊपर, काले उसके गोरे उसके पूरा पश्चिम वाले, उसके सब में उसी का नूर समाया, कौन है अपना कौन पराया, सबको पर कर प्रणाम तुझको अल्लाह रखे। धर्म का तकाजा है पर हित सर इस धर्म नहीं भाई, धर्म चाहता है कि हम किसी दूसरे के ऊपर अतिक्रमण ना करें, लिव एंड लेट लिव। एजुकेशन का पहला काम यही है, लिविंग ट्रू टू योर सेल्फ, डिस्कवर योर सेल्फ, स्कल्पर योर सेल्फ, अपने को तराशो, अपने को देखो, अपने को खोजो। आइंस्टीन कहता था, इफ आई एम गिवन ए नेक्स्ट लाइफ आई वुड लाइक टू एक्सप्लोर माई सेल्फ, मुझे अगर अगला जीवन मिला तो मैं अपने आप को खोजना प्रारंभ करूंगा, क्योंकि मैंने हिरोशिमा नागासाकी पर बम ड्रॉप कर दुनिया भर के लोगों को कत्ल कर दिया है। आई वुड लाइक टू बी फिजिसिस्ट, आई वुड लाइक टू बी प्लंबर। हम अलेक्जेंडर पोप पढ़ते थे, नो दाई सेल्फ, प्रिज्यूम नॉट गॉड टू स्कैन, द प्रॉपर स्टडी ऑफ मैनकाइंड इज मैन, मनुष्य, अपने आप को जानने की कोशिश करना। अगर भारत में आया होता और उड़ीसा में किसी भी ट्राइबल से दूर किसी कोने पर मिला होता दुनिया का कोई भी आदमी, तो उसे मालूम पड़ जाता कि मैं कौन हूं, और उसे मालूम पड़ जाता कि मैं ट्राइबल हूं, मैं ही खुदा हूं, मैं ही जगन्नाथ हूं, ये मेरा परिचय है। मेरा देश रिवर्स का नहीं है, माउंटेन्स का नहीं है, इनहेबिटेंट्स का नहीं है, इसमें रहने वाले लोगों का नहीं है, गलतफहमी है। मेरा देश लिविंग लीजेंड है, लिविंग सोल है, लिविंग बीइंग है, गॉडेस है, इट कैन टेक एनी फॉर्म, ये कोई भी शक्ल अख्तियार कर सकती है। ऐसे ही थोड़े लोगों ने बोला, तुम ही दुर्गा दश प्रहरण धारणी कमला ममलाम सुषिमिताम, ऐसे ही रविंद्रनाथ टैगोर ने नहीं बोला, देवी भुवन मन मोहिनी नील सिंधु जल धौत चरण तल, ऐसे ही अरविंद ने नहीं बोला, आदि शक्ति महामाया है तू। और यहां उड़ीसा में तो मैं 3 महीने लगातार देख रहा हूं, मां भगवती, फिर गजलक्ष्मी, फिर कालीदेवी, लगातार पूजा होती, डांस ऑफ डिविनिटी, डांस ऑफ डेटी है, देवी का प्रति क्षण यहां प्रति कण में नृत्य है। यह हमारा कर्म कांड से हम जुड़े नहीं है, पूजा पद्धतियों से हम जुड़े नहीं है, किसी प्लस माइनस देवता से हम जुड़े नहीं है, हमने मनुष्य में भगवान को देखा है, हमने मनुष्य में मां भगवती का साक्षात्कार किया है। इसलिए हमारा धर्म कहता है ट्राई टू लिव ट्रू टू योर सेल्फ, ट्राई टू लिव विद अदर्स, यू लिव एंड लेट लिव। एजुकेशन मस्ट टीच मी द आर्ट ऑफ लिविंग, द आर्ट ऑफ लविंग, द आर्ट ऑफ लिविंग विद अदर्स, the art of creating humor, the art of creating supplying your love, love, laughter, reverence for birds, animals and trees, prakriti ki har cheez se bepana mohabbat karna, ye mujhe mera dharm sikhata hai. Mera dharm vaimanasya par adharit nahi hai, nafrat par adharit nahi hai, shuddha prema par adharit hai. Ye kisi bhi rashtra ka teesra component hai. Har rashtra ka apna jeevan sangeet hai, lay hai. Mere rashtra ka
दुनिया ने कहा है, मैक्स मुलर ने कहा, रोमेर उला ने कहा, दुनिया के सब फिलोसोफर्स ने कहा है कि भारत का अगर कोई तत्व है जिस पर भारत खड़ा है और आने वाले समय में भारत माता उसी पद पर आसीन होकर विश्व वंदनीय भारत बनेगा, तो उसका आधार केवल मात्र अगर कोई होगा तो वह धर्म ही होगा, इसके अलावा कुछ नहीं। धर्म नहीं तो हम कहीं भी नहीं। इसी धर्म के कारण 11 सितंबर 1893 को विवेकानंद ने शिकागो हॉल के अंदर बोलते हुए कहा था कि दुनिया भर का जितना भी प्रोसिक्यूटेड है, जितना भी तंग लोग है, जितना भी निराश है, त्रस्त है, मूक है, बहिष्कृत है, अपमानित है, पीड़ित है, उसको अगर कहीं भी जगह मिल सकती है तो वो भारत है। और हमने पनाह दी है, हमने पारसी जगत को पनाह दी, यहूदी जगत को पनाह दी है। दुनिया में जब भी कोई निकला है भारत ने उसको अपनी अपने दिल में जगह दी है। और चौथा हमारा फैक्टर है किसी भी राष्ट्र का, यहां आपने डॉक्टर हेडगेवार और गोलवलकर जी के फोटो लगाए हैं श्री गुरु जी के, जाना भाई जरा गोलवलकर जी से एक बार दुनिया ने पूछा, ये माइक पकड़ता गला, के कुछ संदेश भेजिए धर्मयुग में। मैंने मेरे देश का जो चौथा कंपोनेंट है आदर्श, उसका संदेश भेजा। हम सब जानते हैं बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे, संघ के द्वितीय सर संघ चालक थे, उनको श्रद्धा से लोग श्री गुरुजी कहते थे। 33 वर्षों तक लगातार 66 बार पूरे भारत का भ्रमण किया, 66,000 पत्र भी लोगों को लिखे, एक संदेश लिखा, मैं नहीं तू ही, यह है भारत का तत्व दर्शन। भोमा भाई क्या कहते हैं, लेट द वर्ल्ड बी रिडीम्ड एट माय कॉस्ट। क्या बोलते हैं गोप बंधुदास, क्या बोलते हैं हमारे उड़ीसा के सभी क्रांतिकारी, रक्त से खड्डे भर जाने चाहिए लेकिन देश के आम आदमी को आराम मिलना चाहिए। क्या बोलते थे राम, सीता को छोड़ सकता हूं, लक्ष्मण को छोड़ सकता हूं, पर यह संभव नहीं कि किसी पीड़ित व्यक्ति को पीड़ित रहने दूं। आई एम रेडी टू गो फॉर हेल्स एंड हेल्स टुगेदर इवन इफ वन मैन इज हंग्री इन दिस वर्ल्ड, भगवान बुद्ध कहते हैं। विवेकानंद बोलते हैं कि आई शैल एक्सप्लेन एवरीवेयर टू एवरी मैन अनलेस एंड अंटिल ही बिलीव्स दैट इज वन विद गॉड। मैं सारी दुनिया के अंदर डंडा मारकर यह प्रचार करने की कोशिश करूंगा और तब तक प्रचार करता रहूंगा जब तक लोग इस बात पर विश्वास ना करें कि वो परमात्मा के साथ एक हैं। ये हमारा तत्वदर्शन है। हम कोई पोंगा पंडित नहीं है, हम कोई फालतू वालतू के आदमी नहीं है। आज का मॉडर्न साइंस, क्वांटम मैकेनिक्स, इरविन जो इस देश का सबसे बड़ा, इस दुनिया का सबसे बड़ा साइंटिस्ट है, उसने कहा क्वांटम मैकेनिक्स का आधार है फिजिक्स का आधार है केमिस्ट्री बायोलॉजी मैथमेटिक्स एंड दैट इज द बेसिस ऑफ एस्ट्रोनॉमिकली टेक्नोलॉजिकल एडवांसेस एंड दैट इज द बेसिस ऑफ वेदांतिक फिलॉसफी, तत्त्वमसि, तू ही है, तू ही है, तू ही है, ये इरविन साइंटिस्ट कहता है। हमने भी हमारा आइडियल देश का आदर्श रखा है कि मैं नहीं तू ही, हम तेरे लिए जिएंगे, तेरे से बेपनाह मोहब्बत करते हैं। भारत की सेनाएं दुनिया के देशों में जाती है, हम ही थे ना मुक्ति वाहिनी सेना भेजने वाले, बांग्लादेश बनाने वाले, हम ही थे ना जब दुनिया को किसी भी प्रकार की आवश्यकता पड़ती है तुम दौड़ते हैं। दुनिया में किसी भी प्रकार को किसी का तकलीफ ना हो, किसी भी राष्ट्र को कोई पीड़ा ना हो, उसके लिए भारत सबसे आगे बढ़ता है। यह हमारा तत्व दर्शन है। इन चार कंपोनेंट से राष्ट्र बनता है, लेकिन अभी थोड़ा गड़बड़ है। अभी वी आर द पीपल ऑफ ए स्टेट, वी आर नॉट ए नेशन एज येट। अदरवाइज देश के माननीय प्रधानमंत्री को कहना नहीं पड़ता एक भारत श्रेष्ठ भारत बनाए, स्टैंड अप और स्टार्ट अप इंडिया नहीं कहना पड़ता, ऐसा नहीं कहना पड़ता रीचिंग टू द अनरीच्ड, बैकिंग टू द अनबैक्ड, प्रोटेक्टिंग द अनप्रोटेक्टेड, फंडिंग टू द अनफंडेड, रेस्पेक्टिंग टू द अनरेस्पेक्टेड, लविंग दोज हु आर नेवर लव्ड, जिनसे कभी किसी ने मोहब्बत नहीं की उससे आइए मोहब्बत करें, जिनसे किसी के पास आज तक कोई नहीं गया हम पहुंचेंगे।
कहीं भी किसी भी प्रकार की पीड़ा है उसके लिए मैं हूं, ऐसा भाव रखकर चलने वाले हमारा तत्व दर्शन है। इन चार कंपोनेंटों से हम बने हैं, इसलिए आइए दुनिया में चलें। बच्चों से प्रार्थना करना चाहता हूं, मुस्कराना सीखिए। आपकी मुस्कुराहट के ऊपर तीनों लोक न्यौछावर हो सकते हैं। आप अपनी मुस्कुराहट को मत छोड़िए और अपनी जेब के अंदर फ्लावर पॉट लेकर चलिए। जेब आपकी पॉट बना लीजिए और उस पर कोई फूल रखिए, दुनिया को सुगंधी प्रदान कीजिए। ऐसा फ्लावर पॉट रखकर चलिए। मुझे लगता है कि शिशु मंदिर का ये जो रजत जयंती का उत्सव है, आने वाले समय में बहुत बढ़िया और बहुत ऊंचा जाएगा। और मैं यहाँ के पार्लियामेंट के सदस्य, मेरे परम स्नेही मित्र और मेरे विधायक महोदय सरकार के श्री प्रशांत कुमार जी से भी प्रार्थना करता हूं कि अपनी ब्लेसिंग्स को, आशीर्वाद को विद्यालयों पर बनाए रखिए, हर प्रकार के विद्यालय पर बनाए रखिए। क्योंकि आने वाला दुनिया का भविष्य अगर किसी पर निर्भर है तो वह निर्भर है भारत के बच्चों पर। भारत के बालक ही दुनिया को संवारने का काम कर सकते हैं। मैं अभी 1,00,000 रुपए आपको इस रजत जयंती उत्सव के ऊपर आपके खाने पीने के लिए, मिठाई उठाई के लिए प्रेषित करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे उत्कल जन नहीं, प्रणाम, धन्यवाद, जय हिंद। अब मैं विद्यालय के परिचालना समिति के अध्यक्ष महोदय से अनुरोध करती हूँ कि वो अपने उद्बोधन और धन्यवाद अर्पण कार्यक्रम को आगे बढ़ाएं। गुरुजी अच्छे, गुरु मां अच्छे, शिविर मंच का आसन तो देखा करिया।
¿Qué pasa?